नमस्कार दोस्तों। क्या आपने कभी ऐसी खांसी देखी है जो रुकने का नाम ही नहीं लेती और खास सांस लेते समय हुप जैसी आवाज़ आती है? यह साधारण खांसी नहीं है बल्कि काली खांसी पेटोसिस हो सकती है। एक खतरनाक और तेजी से फैलने वाली बीमारी है। काली खांसी क्या है? काली खांसी, जिसे वोपिंग कफ या पेटोसिस कहा जाता है, एक बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है या बोर्टेला पेटोसिस नाम के बैक्टीरिया से होती है। यह बीमारी हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी सांस की नलियों को प्रभावित करती है। यह कैसे फैलती है? काली खांसी बहुत जल्दी फैलती है। जब संक्रमित व्यक्ति खांसता या छींकता है तो उसे मुंह से निकलने वाले ड्रॉपलेट हवा में फैल जाते हैं। दूसरे लोग इन्हें सांस के साथ अंदर लेते हैं और संक्रमित हो जाते हैं। काली खांसी के लक्षण। काली खांसी के लक्षण 3 स्टेज में दिखाई देते हैं। पहला, शुरुआती स्टेज, कोल्ड जैसा हल्की खांसी, नाक बहना, हल्का बुखार। 2 नंबर, गंभीर स्टेज, लगातार और तेजी खांसी के दौरे, खांसी के बाद हुप की आवाज़, उल्टी होना, सांस लेने में कठिनाई। 3 नंबर, रिकवरी स्टेज, धीरे धीरे खांसी कम होने लगती है। किन लोगों को ज़्यादा खतरा है? यह बीमारी खासकर इन लोगों के लिए ज़्यादा खतरनाक होती है: छोटे बच्चे, बुजुर्ग, कमज़ोर इम्यून सिस्टम वाले लोग। इसकी जांच क्या है? डॉक्टर काली खांसी की पहचान के लिए नेजल या थ्रोट स्वाब टेस्ट करते हैं, ब्लड टेस्ट और सिम्टम्स के आधार पर जांच करते हैं। इसका इलाज क्या है? काली खांसी का इलाज समय पर शुरू करना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर एंटीबायोटिक्स देते हैं। गंभीर मामलों में अस्पताल में भर्ती करना पड़ सकता है। बच्चों को आराम और पोषण देना जरूरी है। ध्यान रखें, खांसी कई हफ्तों तक रह सकती है, इसलिए धैर्य रखना जरूरी है। बचाव। काली खांसी से बचने का सबसे अच्छा तरीका है DTaP वैक्सीन लगवाना, खांसते समय मुंह ढकना, हाथों को साफ रखना, संक्रमित व्यक्ति से दूरी बनाना। महत्वपूर्ण संदेश: काली खांसी एक गंभीर बीमारी है, खासकर छोटे बच्चों के लिए। अगर समय पर इलाज ना मिले तो यह जानलेवा भी हो सकती है। इसलिए लक्षण दिखते ही तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको यह जानकारी